हेलो गाइस। मैं आ गया हूँ आपके बीच में एक नए टॉपिक के साथ। आज अपन बहुत एक विशेष टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो फिलहाल ठंड के टाइम बहुत चलता है। अपन बात करेंगे खांसी के बारे में, कफ के बारे में, बलगम के बारे में। बलगम क्यों होता है, बलगम होने के कारण क्या होते हैं, उसके लक्षण क्या होते हैं और उसके लिए अपन नॉर्मल मेडिकल इलाज क्या कर सकते हैं। बलगम बलगम को कैसे ठीक करें, जमा कफ को कैसे निकालें, कफ को कैसे ठीक करें। स्टार्ट करते हैं पॉइंट। उससे पहले आप अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले, खांसी एक सामान्य प्रतिक्रिया होती है। कफ एक सामान्य प्रतिवर्ती क्रिया होती है जो हमारे गले में बलगम या बाहरी जलन को साफ करती है। जबकि हर कोई समय समय पर अपना गला साफ कराने के लिए खांसता है। इस स्थितियों में अधिक बार खांसी हो सकती है। अधिक बार खांसी हो सकती है और जबकि हर कोई समय समय पर खांस अपना गला साफ कराता है और इस स्थिति में अधिक बार खांसी हो सकती है। 3 सप्ताह से कम समय तक रहने वाली खांसी को तीव्र खांसी कहते हैं, अक्यूट खांसी कहते हैं। गीली या छाती वाली खांसी तब होती है जब बलगम या कफ थूक पैदा होती है। नींद में जागने और बात करते समय अक्सर बेहतर होती है। सामान्य सर्दी के संक्रमण के बाद गीली खांसी अधिक लक्षण होते हैं, अंतिम लक्षण होते हैं। और बलगम या खांसी या कफ होने के कारण पढ़ेंगे। सबसे पहले अपन जानेंगे अब इसके कारण क्या होते हैं, किस कारण होती है। स्मोकिंग, किसी प्रकार की स्मोकिंग, बीड़ी सिगरेट पीने की वजह से। पोस्टरल ड्रिप, GERD और एसिड रिफ्लेक्शन की वजह से, अस्थमा की वजह से, COPD, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस और RTI, रेस्पिरेटरी ड्रग डालते हैं जो नलकी डालती हैं, श्वसन तंत्र में जो नलकी डालती है उसकी वजह से भी कफ बनना स्टार्ट हो जाता है, कफ जमा हो जाता है। निमोनिया और एक्यूट ब्रोंकाइटिस की वजह से भी होता है। कारण जान लिए किस किस से होता है। स्मोकिंग वगैरह, किसी को अस्थमा की दिक्कत है, किसी को COPD की दिक्कत है, मैं मेंशन करूंगा फोटो, आप उसमें पढ़ भी लेना। RTI जो सांस की नल के डालते हैं उसकी वजह से भी, और निमोनिया हो गया उसकी वजह से भी बलगम हो सकता है, खांसी हो सकती है। कोल्ड की वजह से भी खांसी हो सकती है, मतलब किसी को जुकाम लग गई हो उसकी वजह से भी कफ बन के खांसी होना स्टार्ट हो सकती है। उसके बाद में पढ़ेंगे बलगम या खांसी के संकेत और लक्षण। मतलब किसी को खांसी हो गई या बलगम जमा हो रहा है तो उसके लक्षण क्या होते हैं, उसके संकेत क्या होते हैं, वो पढ़ेंगे। बहती या भारी हुई नाक, नाक बहरी है या नाक भारी हो रही है, फर्स्ट लक्षण है। दूसरा, हमारे गले में पिछले हिस्से में तरल पदार्थ के बहने का एहसास होना, यानी कि नाक के बाद नाक टपकना, बार बार गला साफ करना, खांसी में खून आना, गले में खराश, स्वाद ठीक ना रहना, घबराहट और सांस की तकलीफ होना, ये अपने कफ जमने के लक्षण हैं। इससे हम जान सकते हैं हमारे चेस्ट में कफ जमा होना स्टार्ट हो गया है या हमारी बॉडी में कफ जमा हो रहा है। उसका इसका लास्ट पॉइंट पढ़ेंगे अपन, मेडिकल फॉर कफ म्यूकस। कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट जो देसी ट्रीटमेंट में अपन नॉर्मली ले सकते हैं। अदरक हनी का मिश्रण करके, अदरक और हल्दी दूध में डाल के, कुछ सारी चीजें जो ये चीजें ले सकते हैं अपन। लहसुन की मात्रा ज्यादा ले सकते हैं खांसी को कम करने के लिए।
लहसुन को भून के खा सकते हैं। ये अपने घरेलू उपाय हैं। उसके बाद में अपन पढ़ेंगे मेडिसिन क्या लेंगे। ड्राई फॉर कफ के लिए अलग सिरप आती है, और म्यूकुलेटिस के अलग लिए, एंटी टिश्यू के लिए, ब्रोंकाइटिस के लिए, ये सब चीज़ें अलग अलग आती हैं। स्ट्रेप्सिल चेस्ट कफ, स्ट्रेप्सिल चेस्ट कफ यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी शीशियों की मैं आपको पिक डालूंगा, आप देखते रहना, वो अपन ले सकते हैं। सिर्फ ब्रोविट्स ए ले सकते हैं, सोडियम एंड पोटेशियम क्लोराइड ले सकते हैं, और एम्ब्रोक्सिल साल्ट में ले सकते हैं, डेक्सामेथासोन साल्ट में ले सकते हैं, हाइड्रो हाइड्रो क्लोराइड साल्ट साथ में, सालबुटामोल ले सकते हैं, ट्रूबिटाटिल ले सकते हैं कफ साफ करने के लिए। काफ़ी सारी सिरपें चलती है मार्केट में। अब किसी भी कंपनी की, अच्छी से अच्छी कंपनी की लेके अपन आप कफ के लिए सिर्फ ले सकते हैं। आपको कफ का सिस्टम समझ में आया होगा, क्यों जमा होता है, किस कारण जमा होता है, किन किन बीमारियों में कफ जमता है, स्मोकिंग की वजह से वगैरह, जो मैंने आपको बताया। सीओपीडी का कोई मरीज है उसमें, अस्थमा का, किसी को सांस की दिक्कत है तो भी कफ बनता है, किसी को जुकाम लग गई तो कफ बन जाता है, और जमा हो जाए अपन क्या क्या लेके उनको ठीक कर सकते हैं। मार्केट में कुछ इंजेक्शन भी आते हैं, इसके बारे में अपन एक वीडियो और बनाएंगे। ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, आपको मैं आशा करता हूँ कुछ कुछ समझ में आया होगा। अगली वीडियो में और बात कर लेंगे कफ के साथ, और इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।